phase 1 and phase 2 clinical trials with promising safety and immunity-related results, with acceptance in international peer-reviewed scientific journals as well. Covaxin, India's indigenous COVID-19 vaccine by Bharat Biotech, is developed in collaboration with Indian Council of Medical Research, National Institute of Virology. This indigenous inactivated vaccine is developed and manufactured at Bharat Biotech's BSL-3 biocontainment facility. It's one of its kind state-of-the-art facility in the country. Covaxin is a highly purified and inactivated two-dose SARS-CoV-2 vaccine manufactured in a Vero cell manufacturing platform with an excellent safety track record of more than 3,300 million doses. The 51st round of the Director General level border coordination meeting between India's Border Security Force, BSF, and Border Guards Bangladesh, BGB, was underway on Tuesday in Guwahati, Assam. The five-day talks will include discussions on border-related issues aimed at enabling better coordination between the two border guarding forces, with special focus on addressing and streamlining mechanisms on how to jointly curb various trans-border crimes and timely sharing of information. The 12-member Indian delegation is being represented by BSF Director General Rakesh Asthana, while BGB Director General Major General Mohammad Shafinul Islam is heading the 11-member Bangladesh delegation at the routine border conference. The U.S. House of Representatives passed a nearly $900 billion coronavirus aid package on Monday, aimed at throwing a lifeline to the nation's pandemic-battered economy, clearing the way for the Senate approval later in the evening. The House, in a pair of bipartisan vote, also passed a $1.4 trillion measure that will keep the U.S. government funded for another year, which will also go to the Senate for consideration. The relief bill, which would become a law if passed by the Senate and signed by President Donald Trump, includes $600 payments to most Americans, as well as additional payments to the millions of people thrown out of work during the COVID-19 pandemic, just as a larger round of benefits is due to expire on Saturday. An increasing number of countries have announced plans to ban flights from Britain following decisions by several European nations to suspend travel from the UK following the emergence of a new, more transmissible strain of coronavirus in the country. The virus has appeared in London, England, Denmark, and Australia. Extremely strict restrictions have been imposed in some parts of the UK to prevent its spread. New virus variant was first emerged in the UK in September. Germany, Italy, Belgium, Denmark, Bulgaria, Irish Republic, Turkey, and Canada have halted movement of aircraft from the UK. Countries including India, Pakistan, Poland, Spain, Switzerland, Sweden, Russia, Jordan, France, Hong Kong, and others have also suspended travel from the UK after English Prime Minister Boris Johnson said a mutated variant of the virus had been identified in the country. Meanwhile, Director General of World Health Organization, WHO, Tedros Adhanom Ghebreyesus, said on Monday there is no evidence showing that the new strain of coronavirus reported in Britain is more likely to cause severe disease or mortality. Tedros's remarks came after growing concerns over an alarming surge in infections linked to the virulent strain, which, according to the British Prime Minister Boris Johnson on Saturday, may be up to 70% more transmissible. We now take you live to the Health Ministry press conference. इस सप्ताह की जो मुख्य बातें हैं वो ये कि लगभग 163 दिन के बाद देश में जो एक्टिव केसेस हैं उनकी संख्या 3 लाख से भी कम हो गई है. इट इज़ आफ्टर ऑलमोस्ट 5.5 months दैट द कंट्री इज़ विटनेसिंग लेस देन 3 लाख एक्टिव केसेस. सो दिस इज़ अ बिग अचीवमेंट एंड अ लैंडमार्क. And this is largely because of our frontline healthcare workers, our doctors, our paramedics, and all other frontline workers, the revenue workers, the administration people who have been part of surveillance containment across the country.
देश में जो एक्टिव केसेस हैं वो अब कुल केसेस का 3% से भी कम हो गए हैं, और जो प्रतिदिन नए केस आते हैं वो 173 दिन के बाद, लगभग 6 महीने के बाद 20,000 से भी कम नए केस 24 घंटे में आए हैं। देश में अब तक 16 करोड़ से ज़्यादा टेस्ट किए जा चुके हैं, 16 करोड़ 30 लाख टेस्ट किए गए हैं। ये विश्व की स्थिति है। आप देखेंगे कि यूएसए में 24 घंटे में 4 लाख नए केस आए, तो ये चिंता की बात है। हमारे चारों ओर ये परिदृश्य उभर रहा है। ब्राज़ील में फिर से एक पीक हम देख रहे हैं और एक दिन में 70,000 नए केस वहाँ भी दर्ज किए गए हैं। यूके में भी एक नया पीक हम देख रहे हैं, यहाँ एक दिन में 36,000 नए केस दर्ज हुए हैं। रूस में भी एक और पीक दिखाई दे रहा है, 28,000 नए केस एक दिन में दर्ज हुए हैं, और जर्मनी में 33,000 से अधिक एक दिन में नए केस दर्ज हुए हैं। भारत में मध्य सितंबर से लेकर अभी तक लगातार केसेस की ट्रेजेक्ट्री एक डिक्लाइन दिखा रही है, सस्टेन्ड डिक्लाइन, कॉन्टिन्यूस डिक्लाइन, लगातार घटती हुई संख्या भारत में कोविड केसेस की है। केस प्रति मिलियन, जैसा हम हर बार आपको दिखाते हैं, भारत में 7,300 हैं, विश्व में 9,600। अनेक देश ऐसे हैं जहां ये 30,000 या 50,000 से भी अधिक प्रति मिलियन केसेस दर्ज किए जा रहे हैं। डेथ प्रति मिलियन पॉपुलेशन देखें तो भारत में 106, विश्व का औसत 216, और अनेक देश हैं जहां ये 900 प्रति मिलियन या 1,000 प्रति मिलियन से भी अधिक है। ये पिछले 7 दिन की स्थिति है। ये दिखाती है कि जो पेंडेमिक है वो विश्व में और भारत में किस प्रकार से फैल रहा है। न्यू केसेस पर मिलियन पॉपुलेशन रिपोर्टेड इन द लास्ट 7 डेज। तो पिछले सप्ताह में प्रति मिलियन जो केस रिपोर्ट हुए, भारत में 124, विश्व का औसत 588, और अनेक देशों में 2,000 और ऑलमोस्ट 5,000 भी प्रति मिलियन पिछले एक सप्ताह में दर्ज हुआ। उसी प्रकार से जो डेथ प्रति मिलियन पिछले सप्ताह में देखी गई, भारत में 2, विश्व का औसत 10, और अनेक देश हैं जहां 40, 50 और 70 से भी अधिक मृत्यु प्रति मिलियन पॉपुलेशन पिछले 7 दिनों में दर्ज हुई हैं। अब भारत की स्थिति हम आपको पिछले 7 वीक की दिखाना चाहते हैं। इन द लास्ट 7 वीक्स द एवरेज डेली न्यू केसेस हैव शोन ए कॉन्टिन्यूस डिक्लाइन। पिछले 7 सप्ताहों में देश में जो औसत प्रतिदिन नए केस आते हैं कोविड के, उनकी संख्या लगातार घट रही है। 4 नवंबर वाले सप्ताह में औसतन एक दिन में 46,000 नए केस देश में आते थे, और जो अभी सप्ताह गुजरा है 16 दिसंबर से 22 दिसंबर, उसमें ये संख्या आधे से भी कम हो गई है और 24,135 केस औसतन प्रतिदिन आ रहे हैं। एवरेज डेली डेथ, ये भी अगर पिछले 7 सप्ताहों का देश में देखें तो इसमें भी काफ़ी गिरावट आई है। 4 नवंबर के सप्ताह में 556 मृत्यु प्रतिदिन औसतन दर्ज होती थी, जो कि अब घटकर 343 हो गया है। जैसा कि हम लगातार राज्य सरकारों को और संघ शासित क्षेत्रों को कहते हैं, हमारा उद्देश्य है कि कोविड की जो मोर्टेलिटी रेट है वो 1% या उससे कम लाई जाए। वर्तमान में ये 1.45% है। इन सब आंकड़ों का नतीजा क्या निकला है? ये नतीजे की स्लाइड है। नतीजा ये निकला है कि एक्टिव केसेस 3% से कम हो गए हैं, रिकवरी रेट 95% से अधिक हो गया है। तो जो हरा हिस्सा है इस ग्राफ का, वो रिकवर्ड केसेस हैं, 95.65% आर द केसेस विच हैव रिकवर्ड। 1.45%, दैट इज द थिन रेड लाइन विच डिनोट्स कोविड डेथ्स,
और 2.90% एक्टिव केसेस हैं जो ग्राफ के ब्लू या नीले हिस्से में दर्शाए गए हैं, जिनकी संख्या लगातार कम होती जा रही है। तो जो भी केस हो रहे हैं वो कहाँ हो रहे हैं और जो भी मृत्यु हो रही हैं वो कहाँ हो रही हैं, देश के भीतर। पिछले 24 घंटे के आंकड़ों को यदि देखें तो 6 राज्य और संघ शासित क्षेत्र ऐसे हैं जहाँ कुल देश के 57% नए केसेस दर्ज हुए। ये हैं केरला, जहाँ सबसे अधिक, उसके बाद महाराष्ट्र, फिर वेस्ट बंगाल, फिर छत्तीसगढ़, फिर तमिलनाडु और फिर मध्य प्रदेश। तो ये 6 राज्य और यूटीज हैं जहाँ 57% केसेस पिछले 24 घंटे में नए केसेस दर्ज हुए। इसी प्रकार पिछले 24 घंटे में मृत्यु, कोविड से होने वाली मृत्यु कहाँ दर्ज हुई सबसे ज़्यादा, तो महाराष्ट्र जहाँ 55, वेस्ट बंगाल वहाँ 41, केरला 27, दिल्ली 27, छत्तीसगढ़ 18 और उत्तर प्रदेश 16। तो ये राज्य हैं जिनमें कि पिछले 24 घंटे में देश में हुई कोविड की मृत्यु का 61% दर्ज किया गया। 26 राज्य और यूटीज, मैंने आपको बताया कि नए केसेस की संख्या लगातार घट रही है, मृत्यु की संख्या लगातार घट रही है, इस वजह से अब देश में 26 राज्य और यूटीज ऐसे हैं जहां 10,000 से या उससे कम एक्टिव केसेस रह गए हैं। तो उनके आंकड़े और उनके नाम हमने आपके समक्ष रखे हैं। बहुत बहुत धन्यवाद। धन्यवाद सर। आई रिक्वेस्ट मेंबर हेल्थ फ्रॉम द नीति आयोग सर। धन्यवाद। इस हफ्ते की हाइलाइट्स सेक्रेटरी साहब ने प्रेजेंट किए और हम देख रहे हैं कि ओवरऑल सिचुएशन में बहुत तेज गति से सुधार हुआ है। पहली बार इतने महीनों के बाद केसेस की संख्या कल 20,000 के नीचे गई और डेथ 301 या 300 के लगभग पहुंच गई। सो जो गेन हमारे देश ने पेंडेमिक कंट्रोल में पिछले कुछ हफ्तों में किया है, वो उसका ट्रेंड बना हुआ है और इनफैक्ट उसमें और गति आ रही है। इसके लिए हम सबको सेटिस्फेक्शन है, स्टेट गवर्नमेंट्स को, सेंटर को और भारत की आम आदमी को, हम सबको, हम जो इस देश के नागरिक हैं और जो इसमें भूमिका हमारे पेंडेमिक रिस्पॉन्स की टीम्स ने निभाई है, स्वास्थ्यकारी कार्यकर्ताओं ने निभाई है, वर्कर्स ने निभाई है, वो सराहनीय है। लेकिन जैसे आपको दिखाया गया, बहुत सारे देशों में एक बहुत ही सिग्निफिकेंट प्रॉब्लम बढ़ चढ़ के आ रही है कोविड के परिप्रेक्ष्य में। यूरोप में जो जिस तरह से बढ़ोतरी हुई है, बहुत सारे देशों ने अपने लॉकडाउन इंस्टीट्यूट किए हैं इसी पीरियड में। तो उस तरह से हम देखें तो हम बहुत अच्छी स्थिति में अपने आप को पाते हैं और यही मोमेंटम हमें आगे मेंटेन करना होगा। एक मिनट। क्योंकि अगर हम मेंटेन करेंगे मोमेंटम, तो अब जो वायरस के को हमने आगे प्रेशर पे डाला है, उसको आगे सप्रेस करने के लिए हम सफल होंगे। हम ढिलाई नहीं बरतेंगे अपने व्यवहार में और पैंडेमिक के कंट्रोल करने के जो मेजर हम लेते हैं उसमें, तो इस वायरस को हम सप्रेस करके चेन्स ऑफ ट्रांसमिशन को काबू करने में सफल होंगे। इसी के बीच में एक जो यूके, यूनाइटेड किंगडम में वायरस की जो म्यूटेशन की खबर आई है, उससे सब आप परिचित हैं और हम समझाना चाहेंगे कि इसको सरकार किस तरह से समझती है और इसके लिए क्या किया जा रहा है। तो सबसे पहले तो ये समझें कि ये म्यूटेशन का मतलब क्या है। जो वायरस के अंदर जो स्ट्रक्चर है आरएनए का, वो एक धागे जैसा होता है,
उस धागे के किसी पोर्शन में बदलाव आ जाता है जैसे जैसे ये वायरस आगे बढ़ता है, ये बदलाव आते रहते हैं, ये लगभग हर दिन हर हफ्ते हो रहे हैं। बहुत सारे ऐसे बदलाव का एक मॉलिक्यूल बदल गया कोई महत्व नहीं होता, और उसको हम ड्रिफ्ट कहते हैं, वो चेंज आती रहती है लेकिन उसका कोई सिग्निफिकेंस नहीं होता है। और ये हर दम होता है, इन्फ्लुएंजा वायरस में तो इतना होता है हर साल की साल के बाद वैक्सीन ही बदलना पड़ जाता है। तो ऐसा बिहेवियर, ऐसा स्वभाव बहुत सारे वायरसेस का है और इस वायरस का भी ऐसा स्वभाव रहा है। लेकिन अभी जो स्ट्रेन के बारे में चर्चा हो रही है, उन वायरसेस में लगभग 17 चेंजेस आई हैं, 70 इकट्ठी सी आई हैं, और उसमें से जो एक चेंज है N501Y चेंज जिसका कहा जाता है म्यूटेशन है, वो उस एरिया के लिए रिस्पॉन्सिबल है वायरस के, जिसके द्वारा वायरस सेल के अंदर, ह्यूमन सेल के अंदर अंदर आता है। वो स्पाइक प्रोटीन में, जो स्पाइक के ऊपर जो प्रोटीन है, स्पाइक जिन प्रोटीन से बनता है, उसमें वो बदलाव ले आता है और उसकी वजह से उसकी टेंडेंसी टू एंटर अवर सेल हैज बिकम हायर। तो ये सिग्निफिकेंस है उस म्यूटेशन का। लेकिन ये भी कहना चाहूँगा कि ये म्यूटेशन होते रहते, लेकिन जो ये म्यूटेशन आया है इसके असर क्या हुआ है, इसको जो यूके के रिसर्च साइंस कम्युनिटी ने समझा है और उनसे हमने बातचीत करी थी डिटेल में, उससे एक चीज़ सामने आई है कि ये एक से दूसरे में जाने की जो इन्फेक्शसनेस है या ट्रांसमिसिबिलिटी है उसको एनहांस करता है ये बदलाव जो उसके स्वभाव में, उसके बायोलॉजी में आ गया है। ट्रांसमिसिबिलिटी हैज इंक्रीज, इन्फेक्शसनेस हैज इंक्रीज। जैसे मान के चलें कि यूके का जो वायरस में आमतौर पे 1 से 1.5 को पकड़ रहा था, मतलब 2 वायरस से जो इन्फेक्ट हुए वो 3 तक पहुंचते थे लेके, उसकी टेंडेंसी में बढ़ोतरी होके वो मान लीजिए कि अब 1 जने से 2 की ट्रांसमिशन होनी शुरू होगी या 2.25 की होगी। ऐसा भी कहा जाता है कि 70% ट्रांसमिसिबिलिटी बढ़ गई है इन वायरसेस में। तो ये एक से दूसरे पे तेजी से आएंगे, आप इनको ये भी कह सकते हैं कि ये सुपर स्प्रेडर बन गया ये वायरस अपने तरीके से, एक तरह से। लेकिन जो और बातें सामने आई हैं उसमें कुछ महत्वपूर्ण बिंदु हैं। पहली बात, क्या जो व्यक्ति इससे इन्फेक्ट हुए उनमें बीमारी ज़्यादा सीरियस हुई, सीवियर हुई? अभी तक जो दिखाई देता है उससे लगता है कि ऐसा नहीं है। दिस म्यूटेशन इज नॉट अफेक्टिंग सिवेरिटी ऑफ डिजीज एज वी अंडरस्टैंड टुडे। नंबर 2, डज इट इंक्रीज द चांसेस ऑफ डेथ इन दैट कंट्री जहां से आया, क्योंकि वहीं का ही ये नॉलेज है अभी? द आंसर इज नो। सो द केस फेटेलिटी रेट इज नॉट अफेक्टेड बाई दिस म्यूटेशन, hospitalization is not affected by this mutation, seriousness of the disease is not affected by this mutation, what is affected is tendency to infect more people. So that by itself is a cause for concern, kyunki ek virus kam logon ko infect karne ki taakat rakhta hai to pandemic mein control rehta hai, tezi se phailega to uska asar zyada hoga, हेल्थ सिस्टम ओवरलोड होगा और उसके नतीजे अच्छे नहीं होंगे। तो ये एक एडवर्स डेवलपमेंट है यूके में हुआ, खासकर उनके साउथ ईस्ट वाले पार्ट में हुआ, फिर और जगह पे फैला। तो ये एक तथ्य है जो कि सरकार पूरे तरीके से वॉच कर रही है। हम फॉर्चुनेट हैं कि हमारे देश में बहुत रोबस्ट लेबोरेटरीज का सिस्टम है और वो पहले से ही, शुरू से ही जो हमारे देश में वायरस आइसोलेट हो रहे हैं उनके ये जीनोमिक सीक्वेंसिंग को, जीनोमिक बिहेवियर को, जीनोमिक स्ट्रक्चर को हम सिस्टमैटिकली स्टडी करते हैं। हमने हज़ारों वायरसेस को सिस्टमैटिकली सीक्वेंस किया कि एस म्यूटेशंस देखें। अभी तक जितनों को भी हमने किया है उनमें ऐसा सिग्नल हमारे देश के वायरसेस में हमने नहीं पाया है। लेकिन क्योंकि अब हम सब जुड़े हुए हैं, पेंडेमिक का मतलब है हम सब, सभी जगह पे फैली हुई है, ट्रैवल होते हैं, स्प्रेड होती है, और ये भी
फैक्ट है कि कुछ और देशों में कम से कम कोई ना कोई एक दो वायरस मिले हैं, जैसे ऑस्ट्रेलिया में भी ऐसे म्यूटेशन मिल गई, यूरोप के एक आधे देश में भी ऐसे मिल गई, तो हमें वॉचफुल रहना है। उसके लिए जो स्टेप्स लिए दिए हैं उसके ऊपर मैं आता हूँ, लेकिन पहले ये कहना चाहूँगा कि हमारे भारत में लेबॉरेटरीज ने अब वायरसेस जो यहाँ आइसोलेट हुए हैं उनकी ट्रैकिंग करी हुई है, और हमें जहाँ तक भी हमारे पास डेटा अवेलेबल है उसमें ऐसा सिग्नल, ऐसी म्यूटेशन हमने डिटेक्ट नहीं करी है। जो म्यूटेशंस डिटेक्ट करी हैं वो इनसिग्निफिकेंट हैं, उसका कोई महत्व आगे तक अभी तक हमने नहीं डिटेक्ट किया। लेकिन इसके आने के बाद और डिसीशंस लिए गए। एक डिसीशन जो लिया गया वो यूके से आने जाने वाले पैसेंजर्स को आज रात के बाद रोक दिया गया है टेम्परेरीली, और उसके बारे में बात कर सकते हैं अगर उसके कोई सवाल होगा तो। लेकिन उसके साथ साथ दो महत्वपूर्ण कदम और लिए गए। एक तो हमारी लेबॉरेटरीज में जो भी और वायरस के सैंपल्स आए हैं, रिसेंटली आए हैं, उनको जेनेटिक सीक्वेंसिंग के लिए प्रायोरिटाइज करके काम कल से शुरू हो गया है, और भी तेज गति से और एक्सटेंसिव तरीके से। और इसमें हमारे जो CSIR हैं, हमारे ICMR हैं, हमारे DBT हैं, वो सब जुड़ गए हैं, और वो प्रक्रिया पूरे तौर पे तेज़ गति से लागू हो रही है। पहले भी हो रहा था, उसमें गति लाई गई है, कॉम्प्रिहेंसिवनेस लाई गई है। दूसरा फैसला ये किया गया था कि जो पिछले कुछ दिनों में पैसेंजर्स UK से आए हैं, जहाँ जहाँ भी आए हैं उनके पहुँचों, उनको कॉन्टैक्ट करें, उनके क्लिनिकल कोई इश्यूज़ हुए, प्रॉब्लम हुई उसको समझें, उनके टेस्ट हुआ उनको देखा जाए, रिजल्ट्स को देखा जाए कि उनमें से कितनों को बीमारी हुई या नहीं हुई, और फिर आगे समझा जाए कि इसमें कोई अनयूजुअल बात है कि नहीं है। और अगर संभव हो सके और वो एक्टिव हैं अगर, तो उनमें स्पेसिमन लेके उनके वायरस को कल्चर करके उसी तरह से जेनेटिक सिक्वेंसिंग की जाए जिसकी मैंने बात अभी तक की है। तो ये एक मेजर लिया गया है, और इनकमिंग पैसेंजर्स के लिए RT-PCR का क्राइटेरिया बनाया गया है कि वो RT-PCR उनका होगा। उसके बाद अगर पॉजिटिव हैं तो जैसे पॉजिटिव्स को हम ट्रीट करते हैं, आइसोलेट करते हैं, वो होंगे। अगर वो नेगेटिव हैं तो वो क्वारंटाइन में रखा जाएगा, उनको वॉच किया जाएगा, और सिम्टम्स आए हैं तो उसके बाद में आगे जांच करके और वो भी जीन देखा जाएगा जिसमें बदलाव हुआ है। इन शॉर्ट, इज दिस अ रीज़न फॉर पैनिक? द आंसर इज नो। As of now, based on our discussions, deep understanding of the data available, our discussions with the scientists in UK, colleagues in WHO, and our own deep assessment, there is no cause for concern as panic. Is it a cause for us to be more vigilant? Of course, yes. और वो सिर्फ इसीलिए नहीं है, वो इसलिए भी है क्योंकि हमने अभी COVID-19 की पैंडेमिक को पूरी तरह से लड़ना है, जीतना है, तो उसके लिए भी हमें विजिलेंट रहना है। ये जो इम्प्रूवमेंट हो रही है इसको भी बना के रखना है, और उसी कॉन्टेक्स्ट में ये जो नई चुनौती किसी और देश में भले आई हो उसको भी मन के में रह के हमें अपनी विजिलेंस, हमें अपनी मेहनत और हमारा एफर्ट, कॉम्प्रिहेंसिव एफर्ट जिसमें जिम्मेवारी हम सब की एज सिटीजन्स भी है, वो हमें और इंटेंसिफाई करना होगा, और हमें ये लड़ाई जीतने के लिए वायरस की चेन को और नीचे लाना होगा। और जो भी वायरस है, जो भी इसका जीनोमिक सीक्वेंस है, वो हम अगर सप्रेस करते हैं तो हम सेफ रहते हैं, ये हमें ज़रूर करना होगा। और हम ये भी इसमें एम्फसाइज करना चाहेंगे कि इस म्यूटेशन की वजह से जो हमारी ट्रीटमेंट गाइडलाइंस हैं उसमें भी कोई बदलाव नहीं आता। और बहुत इम्पॉर्टेंट ये भी बात है, जहाँ तक अभी तक समझ आ रही है वैज्ञानिकों को, कि इस म्यूटेशन होने के बावजूद जो भी वैक्सीन अभी डेवलप हो रहे हैं, पर्टिकुलरली जो हमारे देश में डेवलप हो रहे हैं और जो बाहर जो विकसित हुए हैं, जितने भी हुए हैं लगभग, उनको अगर हम इस दृष्टि से देखें कि क्या इस म्यूटेशन से उनके ऊपर नेगेटिव प्रभाव पड़ेगा कि वो काम नहीं करेंगे, ऐसा नहीं है। तो आज की अंडरस्टैंडिंग के हिसाब से हम कह सकते हैं कि जो वैक्सीन्स आ रहे हैं, जो आएंगे, जहां तक हमें ये दिखाई दे रहा है, इस म्यूटेशन का उस
इंटरवेंशन से, उस बचाव के टूल से, वैक्सीनेशन से के ऊपर कोई असर नहीं है. तो इन शॉर्ट, नो नीड टू पैनिक. टू द बेस्ट ऑफ आवर नॉलेज वी हैव येट टू स्पॉट सच अ वायरस इन आवर कंट्री फॉर विच देर आर इंटेंसिव एफर्ट्स इन द ऑफिंग. नंबर टू, दिस वायरस इंक्रीजेस ट्रांसमिसिबिलिटी इन्फेक्शियसनेस बट डज नॉट इंक्रीज प्रोपेंसिटी फॉर डेथ और हॉस्पिटलाइजेशन और सिवेरिटी ऑफ डिजीज. इट हैज एज ऑफ आर अंडरस्टैंडिंग टूडे नो इम्पैक्ट ऑन द पोटेंशियल ऑफ द इमर्जिंग वैक्सीन्स दैट आर बींग डेवलप्ड इन आर कंट्री एंड आर अवेलेबल ऑल्सो ऑन द सीन इन अदर कंट्रीज. थैंक यू वेरी मच. After abundant precaution, decision for travel, temporary travel restrictions has been imposed. And if there are any questions, we'll be happy to answer on that. I'll be then requesting Secretary Health to amplify that idea, how we took this decision. Maybe it is right time to do so, sir. So over to you. Dhanyavaad, sir. Online questions first, sir. Would it be correct to say this is the very first time since the pandemic began that surveillance both at the airports and IDSP will also look at genome sequences to rule out the UK variant? What about the passengers from UK who have arrived before suspension of the flights? There are two parts to this question. The first is this the first time that we would be testing passengers at airports and doing a genome sequencing? The answer is no. We have been testing passengers at airports. For passengers originating from UK, we have made RT-PCR tests mandatory. As far as genome sequencing is concerned, Dr. Paul has told you that this is not done by the lab which is situated at the airport. They only do a test to establish whether you are negative or positive. The genome sequencing is done by designated labs of Department of Biotechnology, Indian Council of Medical Research, and CSIR, as well as NCDC. So, as earlier, thousands of genome sequences during COVID-19 pandemic have been established by these labs, which I just mentioned. And given this new challenge posed by the UK variant of the virus, these labs will be working with renewed vigor to establish genome sequencing out of the samples which have been picked up at the airports yesterday and today, as well as of the samples that will be picked up relating to the passengers who have arrived in the country in the recent past. Coming to the second part of the question, which was about passengers who landed into the country from UK prior to the temporary suspension coming into effect. ऐसे मामलों में आज ही केंद्रीय गृह मंत्रालय ने स्वास्थ्य मंत्रालय ने व्यापक दिशा निर्देश निर्गत किए हैं जो मंत्रालय की वेबसाइट पर अपलोड कर दिए गए हैं, राज्य सरकारों और संघ शासित क्षेत्रों से शेयर किए गए हैं. उसमें ये कहा गया है कि 25 नवंबर से लेकर 23 दिसंबर के बीच देश में जितने भी एयर पैसेंजर्स आए जो कि यूके के माध्यम से आए या वहाँ से होते हुए आए या ओरिजिनेट वहाँ से किए, ऐसे लोगों के नामों की सूची ब्यूरो ऑफ इमिग्रेशन के द्वारा राज्य सरकारों को और संघ शासित क्षेत्रों को उपलब्ध कराई जाएगी. उस सूची के आधार पर जो राज्य के सर्वेलेंस पदाधिकारी हैं और जिलों के सर्वेलेंस पदाधिकारी हैं वो उन लोगों का संपर्क करेंगे, उनके सैंपल्स लेंगे, उन सैंपल्स की जांच होगी और उसके बाद जो भी रिजल्ट आता है उसके आधार पर आगे की कार्रवाई की जाएगी. ऐसे लोगों में जो पॉजिटिव पाए जाते हैं उनके कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग के भी जो दिशा निर्देश हैं हमने निर्गत कर दिए. Forty.
Hello, sir. My question is to Dr. Paul. Now, I understand that this will not affect vaccines, the UK variant. Okay, but going forward, when the vaccinations do occur, and will companies or the government look at COVID-19 cases of those people who have been vaccinated and do a genome sequencing so as to find out which strain might possibly be evading the immune response of the vaccine? Well, if such an investigation is required as things unfold, because this part of understanding would still be unfolding, the vaccine that are under trial, they are looking at which individual gets the infection and that person is tracked. Even after a vaccine comes into the market or into operations, there is a post-marketing surveillance. In the absence of this kind of a situation, perhaps genomic sequences would normally not be done under normal circumstances, except on the research track, which will go on in any case. But yes, if need be, this kind of inquiry, this scientific inquiry, can be kept in mind. 32. सर वैक्सीन को लेकर अभी भी क्या स्थिति है जो डेटा वगैरह सबमिट करना था क्या उन्होंने किया है और जैसा बताया जा रहा है कि जनवरी के पहले हफ्ते में या जनवरी में आने की संभावना है उसको लेकर एक बार थोड़ा क्लियर करें जैसा कि आप सबसे सबको मालूम है कि तीन एप्लीकेशंस हैं डीसीजीआई के पास पेंडिंग कह सकते हैं हम फाइजर की है और सीरम इंस्टीट्यूट की है और भारत बायोटेक की है फाइजर अपना डेटा अभी नहीं प्रेजेंट किया है उन्होंने बाकी दो कंपनीज़ ने डेटा प्रेजेंट किया था और उनसे और डेटा मांगा गया था जो कि एक नॉर्मल प्रोसेस है कि आप ये भी प्रोवाइड करिए क्या ये और आ गया है डेटा तो हमारी जानकारी में ये है कि नया डेटा दे दिया गया है कम से कम एक कंपनी के द्वारा और उस डेटा को एग्जामिन जिस प्रोसेस से करना है वो काम शुरू है आज भी उस पे जो भी उसका व्यू लेना है संज्ञान लेना है दैट इज़ इन प्रोसेस बट एज आई सेड इन प्रीवियस डिस्कशंस एंड प्रीवियस इंटरेक्शंस दैट दिस प्रोसेस इज सैक्रोसैंक्ट दिस इज ड्रिवन बाय साइंटिफिक नॉर्म्स प्रोसीजर्स एसओपीज सो लेट्स सी वेयर इट टेक्स अस एंड वंस देयर इज अ डिसीजन बाय द रेगुलेटर एंड द साइंटिफिक ग्रुप्स दैट help take that decision, we will move forward. 157. Sir, my question is regarding molnupiravir. There were reports that India might be doing different stage trials of molnupiravir. So can you give us a status of that and have you got in touch with Merck, who in US was usually doing molnupiravir related studies? So what is the status on that? I can get some Moderna vaccine. No, not a vaccine. Huh. It's the medicine which Merck has been studying in US for treatment. There was a report that CSIR might. You're watching the Health Ministry press conference on the COVID situation in the country. The news has been encouraging. After 5.5 months, the active cases of COVID in the country have been below the mark of 3 lakhs. Active cases are less than 3%, that of the total COVID load in the country. The recovery rate has also encouragingly gone above 95%. Meanwhile, all necessary precautions are being taken in the context of the new strain of COVID virus that has been identified in the UK. Those were some of the highlights. Let us now look at the top stories at the SAR. Prime Minister Narendra Modi attends the centenary celebrations of Aligarh Muslim University, says there can be ideological differences in society, but when it is about our nation, country should